तुम कैसे हैं आप सब। आज मैं आपको जुशांदे की तरकीब बताऊंगी जो कि आप घर में बना सकते हैं। आजकल सर्दियां हैं, नज़ला खांसी बहुत हो रहा है सबको, तो आप इसके अंदर 2 टाइम बना के पी सकते हैं। पानी बॉईल करने के लिए रखा है, इसके अंदर मैं अदरक डालूंगी और ये 3 है ना छोटी इलायची डालूंगी, 3 लौंग है, ये दालचीनी और 4-5 में काली मिर्च, थोड़ी सी चाय की पत्ती डालेंगे और इसको अभी जोश करने रख देंगे। ये हमारा जुशांदा तैयार है। मैंने इस कप में 1 चमचा शहद डाला है।